चोस वैली में तो सुबह ही आ गई थी और अब जा रहे हैं वाटरफॉल तक। वाटरफॉल यहाँ से थोड़ी ही दूर है, 3-4 किलोमीटर पे। और इस टाइम पे मौसम बहुत ही अच्छा हो रहा है, शाम के 5 बज गए हैं। और देखो, जगह रिपीट करने में प्रॉब्लम नहीं है, पर जगह भी सुंदर होनी चाहिए। आधे रास्ते तक तो पहुंच ही गए हैं, देखते हैं और